बारिश बारिश डोर चली जाओ, हम चाहते हैं कि छोटे बच्चे खुशियों से खेलें। तुम छातों पर तपकती हो, जमीन पर छपाक करती हो और गलियों को कीचड़ भरा बना देती हो। चाहे फूल खिलते हैं और पेड़ खुश होते हैं, फिर भी हम धूप की सुनहरी रोशनी चाहते हैं। तुम्हारे बूंदें नाचती हैं और अपना गीत गाती हैं, मगर हम दोपहर तक नीला आसमान देखना चाहते हैं। तो पहाड़ के पार चली जाओ ताकि हंसने की आवाज गूंज सके, कभी हल्की कभी तेज। बारिश बारिश डोर चली जाओ, हम तुम्हें किसी और दिन खुशी से खुद बुलाएंगे। तुम ही तो हो जो जिंदगी को नया रंग देती हो, पर आज हम छुट्टी लेना चाहते हैं। तुम्हारे बिना जमीन खामोश है, लेकिन हमारे दिल में खुशियों की कमी नहीं। जब तुम जाती हो तो दृष्टि में एक नया आकाश, खुशियों का एक नया सफर शुरू होता है। हर बार जब तुम आती हो, हमसे छोटी छोटी खुशियों का वास्ता ले जाती हो।